आप सभी का स्वागत है रविजोन फार्मिंग लीडर में। मैं रवि त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे बुजुर्गों और किसान साथियों को मेरा राम राम। तो किसान साथियों, आज आए हैं हम लियाकत अली साहब के फार्म पर, जो कि कस्बा स्याना में स्थित है और कस्बा स्याना जिला बुलंदशहर में स्थित है, यानी कि यूपी में है ये जगह। आज उनका फार्म देखेंगे, गोट फार्म, जहां अफ्रीकन बोर गोट उन्होंने पाली हुई हैं। तो चलिए देखते हैं। किसान भाइयों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। रियाजुद्दीन सैफी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे रविजोन फार्मिंग लीडर में। जी भाई, नमस्कार। नमस्कार। आज हम आपके फार्म पर आए जी, और आपका फार्म देखना भी है और जो हमारे किसान भाई हैं उन्हें भी दिखाना है। बिल्कुल। तो सबसे पहले आप ये बताएं कि जब भी कोई आदमी नया काम करता है तो वो किसी न किसी तरीके से उस काम में आता है। जी, उसे कहीं ना कहीं से वो जानकारी मिलती है, कोई ना कोई ऐसे हालात बनते हैं जिससे कि उस काम के अंदर वो आ जाता है। जी। तो सबसे पहले किसान भाइयों को आप बताएं कि आपने जो ये गोट फार्म का काम किया, इसमें कहाँ से शुरुआत की और कैसे आप इसके अंदर आए? त्यागी जी, इसकी बहुत कहानी दिलचस्प है। मैं आपको बताना चाहूँगा जी कि मैं जब पहले कहीं रिश्तेदारी में जाता था और बकरी अगर बंधी हुई मैं देख लेता था तो मैं चाय के लिए मना कर देता था। अच्छा अच्छा। हाँ, तो मगर आज के टाइम में यह है कि मैं खुद बकरियों की देखभाल कर रहा हूँ और इनकी फार्म कर रखा हमने छोटा सा एक। हाँ, इनकी परवरिश कर रहे हैं हम जी। तो ये तो वक्त की बात है। बाकी मेरे भाई को शौक था इस चीज़ का। अच्छा। बकरी बचपन से ही उसे शौक था बकरी पालने का और रखने का। जी हाँ, तो वो दिल्ली रहता है, उसका और काम है जी, मगर उसे फिर भी बकरी रखता था वो घर पे एक दो। अच्छा, वहीं पे दिल्ली में रखते थे वो। अब उसके बाद में उसने ये अक्टूबर में पलटन से मंगाई है। पलटन हमारे पास में एक तो ये है अफ्रीकन बोर और अब हमने बर्बरी भी डाल दी है इसमें। अच्छा अच्छा जी, तो काम तो अच्छा है, बढ़िया काम है। बाकी ये जो आने का जो मैंने आपको बताया कि किस तरह से मैं इस काम में आया। पहले आप जो है, आप किस तरीके से इस काम में आए उस पर प्रकाश डालो। जी, तो भाई ने ये बकरी लाके दिल्ली में रखी। अच्छा अच्छा जी, तो वहाँ पे हमारा थोड़ा सा नुकसान भी हुआ क्योंकि वहाँ पे न तो डॉक्टर की कोई अच्छी सुविधा है जी और ना ही वहाँ का इन्वायरमेंट इनके लिए सूटेबल है। जी जी। तो इसलिए जो है फिर उसके बाद में मैंने भाई से कहा कि भी ऐसा आप तो यहाँ भेज दे इन्हें, मैं देखभाल करूँगा इनकी। तो इस तरह से मैं इस काम में आया। तो मतलब फिर पहले वहाँ पे शुरू किया था दिल्ली में। जी जी जी। उसके बाद वहाँ इनकी केयर अच्छे से ना हो पाई, तो इस वजह से फिर ये यहाँ पे आया। हाँ। और भाई से आपके ऊपर ये काम काज जो है आपके ऊपर आ गया। जी। तो जैसे कि आप अब पूरी तरह इस काम में आ गए। जी। आपने जैसे बताया कि कहीं बकरी बन रही हैं तो मैं चाय को मना कर दिया करें। आजकल क्या कर रहे हैं आप? चाय पी रहे हैं? अब तो चाय भी पी रहे हैं और बकरी भी पाल रहे हैं और दूध भी पी रहे हैं। हाँ, मतलब अब जो है, मतलब वो सब कुछ समझ में आ गया कि वो क्या है। भाई जैसे कहते हैं कि इसमें महक आती है इसके दूध में, क्या कुछ ऐसा है? नहीं, ऐसा नहीं है। ये जो आप तो पहले से ही मानते थे। होता है ऐसा कि जो जंगल में चुगने के लिए जाती है बकरी, उनके दूध में महक आती है। क्योंकि कई तरीके की जो वनस्पति वगैरह खाती हैं, उनके दूध में महक आती है। अब जो चारा हम भैंसों को दे रहे हैं उनसे भी अच्छा चारा हम इनको खिलाते हैं जी। तो अब जैसे चारे की बात हुई जी, तो आप इन्हें चारे में क्या क्या दे रहे हैं? चारे में इन्हें हम जो है मोटे अनाज में जौ जी, मकई का दलिया जी, और इसमें भूसा भी देते हैं हम दोपहर में, हरा चारा भी देते हैं। अच्छा। हाँ, और एक हमारे पास में वो है ये गोट फीड ये। अच्छा अच्छा। हाँ, अच्छा है, उसका प्रोग्रेस भी अच्छी दिखाई दे रही है बच्चों में, जो हमने अभी मंगाया। जो गोट फीड भी दे रहे हैं। हाँ, मिनरल मिक्सचर वगैरह वो डाल के उसमें दे रहे हैं। और हरे चारे में इस टाइम आज क्या दे रहे हैं आप? हरे चारे में तो इस वक्त हमारे पास में ज्वार का चारा चल रहा है। अच्छा, चरी जो है, ज्वार जो होती है वो उसे खिला रहे हैं। हाँ जी। अच्छा, अब जैसे कि बात आती है पूरे टाइम की, आज ज्वार है जी, कल ज्वार नहीं होगी जी, तो फिर आप क्या खिलाएंगे? इसके लिए हमने पहले से इंतजाम करा हुआ है, हम बरसिंग बो रहे हैं इसके लिए। अच्छा अच्छा। हाँ, अच्छा, बरसिंग रखेंगे। हाँ, हरे चारे में बरसिंग चलेगी अभी फरवरी मार्च तक। अच्छा, वो बरसिंग शुरू हो जाएगी। हाँ हाँ। मतलब मेरा कहने का मतलब है कि जैसे कोई नया किसान है जी, अगर वो इस काम को शुरू करता है तो वो चारे का मैनेजमेंट किस तरीके से करे? चारे का मैनेजमेंट ही अब तो चरी चल रही है जी,
उसके बाद बरसिंग। बिल्कुल। बरसिंग के बाद फिर उसके बाद में इसमें जो है जई बो देते हैं। अच्छा, मकई बो जाती है। अच्छा, हरी मकई आ जाएगी। जी। हरी मतलब ऐसे करके पूरे साल जो है एक फसल चक्र के हिसाब से रूटीन बनाना पड़ता है। रूटीन के हिसाब से हरा चारा मिलता है। जी। और बाकी जो कंसल्टेंट फीड है उसमें हाँ, वो तो रेगुलर चलता ही है, वो चल ही रहा जी। अब सवाल ये आता है कि आप अब इसमें पूरी तरह रवा हो गए हैं। हाँ, अब तो मुझे लगभग 6-7 महीने हो गए इसमें आए हुए जी। तो अब तो काफ़ी समझ रहा हूँ इसे, धीरे धीरे समझने की कोशिश कर रहा हूँ। और इसमें दिलचस्पी भी है पूरी, क्योंकि हमने पैसा भी लगाया हुआ है जी और टाइम भी दे रहे हैं इसे पूरा जी। तो सैफी साहब, आपने जो ये इनके रहने के लिए स्ट्रक्चर बनाया है जी, वो किस तरीके से डिजाइन किया और क्या है, मतलब जैसे नीचे का हिस्सा है वो कितने फुट पे है जी, तो ये जरा किसान भाइयों को बताएं। बिल्कुल। ये हाइट जो है इसकी 5 फीट पे है। आइए मैं आपको दिखाता हूँ। अच्छा, जो ये इसका पटाव है, हाँ, ये आपने 5 फीट पे किया जी। बाकी ये जो है हमने गलती करके ही सीखता आदमी जी, ये 6 फीट पे होना चाहिए था, ताकि अच्छा, इसमें अच्छा। जो सफाई करवा रहे हैं हम इसमें नीचे अब, हाँ। तो इसमें खड़े होने में दिक्कत खड़े होने में थोड़ी दिक्कत हो रही है। अच्छा, तो अब जैसे आपने देख रहे हैं, आप जो है सेफ्टी वगैरह का भी बहुत अच्छा ध्यान रख रहे हैं जी। आपने सीढ़ियों पे चूना डाला हुआ है जी। और यही है कि इससे चूना डालने से मतलब जो है क्या फायदा होता है? जो लोग अंदर आते हैं जैसे बाहर से, तो उनके पैरों में जो है गंदगी लगी रहती है, उससे कीटाणु अंदर जाने का डर रहता है। हाँ, तो उससे कोई डिसीज वगैरह ना फैल जाए, इसमें बीमारी वगैरह के बचाव के लिए। हाँ, उसके लिए हमने। तो आओ चलें। जी, आइए। इधर जो है हमने छोटे केबिन बनाए हुए हैं। अच्छा अच्छा जी। तो ये जो हमारी बकरी जो ब्याती हैं जी, उनको हम अलग रखते हैं। अच्छा, अब जैसे वो बकरी ब्याई हुई है जी, तो वो उस छोटे केबिन में अलग है। जी जी जी। उसके बाद अगर मान लिया ये दूसरी है तो ये इधर है। हाँ, ये इधर है। तो आपने ये जैसे मान लिया कि अगर छोटे बच्चे हैं जी, बकरी ब्याई हुई है तो ये अलग अलग बकरियां जो है अपने बच्चों के साथ रह सकती हैं। बिल्कुल। इसमें ऐसा है, ये जो है बकरी बच्चे छोटे साथ अगर छोड़ते हैं इनके, तो इनको और बच्चों से भी खतरा रहता है, बड़ों से। जो बड़े बच्चे होते हैं छोटे बच्चों के साथ में, हाँ, वो मतलब मारते होंगे या कुछ है, मतलब हाँ, वो दिक्कत हो, तो इस वजह से अलग रखते हैं। तो ये तो हमने देखे आपके जो है ब्याई हुई बकरियों के जो रूम है जी। उसके बाद ये क्या है इधर सामने? जो फीमेल बच्चे हैं उनको एक तरफ रखते हैं हम। अच्छा। और जो मेल हैं उन्हें दूसरे कंपार्टमेंट में रखते हैं। अच्छा अच्छा जी। तो जैसे कि इधर फीमेल हैं और इधर मेल हैं जी। अच्छा, ये सभी छोटे बच्चे हैं जी। ठीक। अब जैसा कि मैं यहाँ देख रहा हूँ आपके यहाँ भाईजान नस्ल कौन कौन सी हैं? ये नस्ल हमारे पास में हमने जो काम शुरू किया था अफ्रीकन बोर से किया था। अच्छा। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मेरे भाई को बहुत शौक था इसका जी, तो वो कुछ हटके करना चाहता है जी। तो यहाँ पे हमारे इलाके में तो शायद ये अफ्रीकन बोर नहीं है जी। बिल्कुल। तो उसने जो शुरुआत करी अफ्रीकन बोर से करी। अच्छा, ये अफ्रीकन बोर यहाँ दिखाई दे रहे हैं जी। बड़ी सुंदर ही बड़े अच्छे जानवर हैं। एक जैसे कि ये अलग तरह की नस्ल है जी। तो क्या ये वेट अच्छा गेन करती है? हाँ, ये जो है इससे बर्बरी से जो और बकरी हैं उनसे वेट गेन ज्यादा करती है। इसका जो वजन है जी लगभग जो 3 महीने का बच्चा है 30 किलो तक चला जाता है। अच्छा, 3 महीने का ही बच्चा 30 किलो तक पहुंच जाता है। अब जैसे कि मान लिया अगर देखा जाए तो आपका जो ये बोर है जी, जो ब्रीडर है आपका, तो इसका वेट करीब कितना होगा? इसका वेट लगभग 85 किलो है इस वक्त। अच्छा, इस टाइम 85 किलो वेट इसके अंदर है जी। तो सैफी साहब, जैसे कि मैं देख रहा हूँ आपने ये बोर भी इसके अंदर छोड़ रखा है, इसका क्या कारण है? इसके ये जो है इनकी बकरियों को हीट पर लाने के लिए ये साथ रखा हुआ है इनके, क्योंकि हमें टाइम इनका ओवर हो चुका है। अच्छा। पहले जो है कायदे में जो है 14 महीने में 2 बार बकरी ब्यानी चाहिए जी। तो ये बच्चे जो इनके काफी बड़े हो गए हैं अब, मगर ये जो हिट पे नहीं आई है, इस वजह से जो ये इसके साथ में मेल रखा हुआ है। तो क्या इसका आपने जैसे छोड़ी हैं तो रिजल्ट आना शुरू हो गया? बिल्कुल। तो इनमें से कितनी क्रॉस हो गई हैं? ये जो है अभी हमारी 1 हफ्ते हुए इसे छोड़े हुए, तो लगभग 3 बकरी हमारी क्रॉस हो गई हैं। अच्छा, 3 बकरी आपकी क्रॉस हो गई हैं। और बर्बरी में आपकी जो है बर्बरी, इधर बर्बरी है तो बर्बरी में कितनी क्रॉस हो गई हैं? बर्बरी में लगभग इसमें 7 बकरी हमारी हो गई हैं और 2 बकरी या 3 बकरी हमारी रह रही हैं अभी।
तो सैफी साहब, जैसे कि आप बर्बरी बता रहे हैं, तो ये बर्बरी के बाद ये दूसरी जो काली है, हाँ हाँ, ये कौन सी नस्ल है? ये सर त्यागी, ये बीटल है ये। अच्छा, ये बीटल है। हाँ। अच्छा, तो इसके हिसाब से अगर देखा जाए तो आपके फार्म में 3 तरह की नस्ल हैं। जी जी भाई, बर्बरी है, बीटल है, हाँ, और अफ्रीकन बोरगोट है। बिल्कुल। तो इसमें अब जैसे सैफी साहब आप इस काम को कर रहे हैं इतने दिन से, तो अब आप क्या महसूस कर रहे हैं? जी बहुत अच्छा महसूस हो रहा है इसमें जी। तो, और मन भी लग रहा है इसमें। अच्छा, इस काम में मन भी लग रहा है। जी जी। आपने सैफी साहब इतना बढ़िया और इतना सुंदर स्ट्रक्चर बनाया है। जी धन्यवाद। तो कहीं ना कहीं एक चीज़ और आती है कि तो आप तो इन चीज़ों के खानदानी काम करने वाले हो। हाँ बिल्कुल। क्योंकि आपके यहाँ ही सभी लोग यही काम करते हैं जी। तो कहीं ना कहीं ये इस बात का आपको फायदा मिला है कि इसके डिजाइन करने में, इसकी बनावट में, क्योंकि आप तो खुद हाथ के दस्तकार हो। क्योंकि आपने ये खुद ही तैयार किया होगा। जी। तो माना कि आपने तैयार किया है, उस हिसाब से अगर देखा जाए तो इसकी कॉस्टिंग क्या आई है? इसमें लगभग हमारा 1 से 1.5 तक खर्चा हुआ है। अच्छा, 1 लाख से 1.5 लाख के करीब आपका खर्चा इसमें होगा। अब सवाल ये उठता है कि आपने 1-1.5 लाख रुपए तो इसमें खर्च किया जी, और करीब आपके जानवरों में आपने कितना पैसा लगाया था? जानवर में लगभग हमारा 6-6.5 लाख रुपए लगा हुआ है। अच्छा अच्छा। क्योंकि अफ्रीकन बोर्ड जो महंगी होती है। महंगी होती है। हाँ, बाकी ये जो है बर्बरी, ये तो आमतौर से पलती हैं यहाँ पे। जी जी। हाँ, बाकी हमने ये सोच के भी जब हमारे पास में जगह है तो क्योंकि ना इन्हें ज़्यादा रखा जा, भाई इनके आदमी तो इतना टाइम देगा, पूरे दिन ही रहना है इनके पास। तो अब ये चाहे 25 रहती हैं या 50 रहें, अगर हमारे पास में 50 की जगह है तो 50 क्यों ना रखें, इस वजह से हमने इसमें बर्बरी रखी। बर्बरी भी रखी है जी। अच्छा, अब जैसे आपने कहा कि ये अफ्रीकन बोरगोट महंगी है जी, तो क्या जो इनसे बकरे तैयार होंगे जी, वो बकरा ईद पे उनकी कीमत क्या होगी? ये बकरा ईद का नहीं, ये तो अभी शुरू हो रहा है यहाँ पे काम। अच्छा अच्छा। हाँ, हमारे इलाके में जो है यूपी में बहुत कम है ये अभी, और महाराष्ट्र में है ज़्यादा काम ये। अच्छा, तो बाहर की नस्ल होने की वजह से इसकी एक तो कॉस्ट ज़्यादा है, और इसमें जो है इसका जो बच्चा है 3 महीने का 30 किलो वजन जो है गेन करता है। अच्छा, 30 किलो वजन 30 किलो तक चला जाता है अगर अच्छी तरह से। अब जैसे कि मान लिया बिल्कुल ये नस्ल यहाँ के एरिया के लिए बिल्कुल नई है। हाँ, तो क्या आप ब्रीडिंग पे काम करेंगे? लोगों को बकरियां या बोर हाँ जो है वो बेचेंगे? बिल्कुल बिल्कुल, हमने इसी उससे काम किया है। ये मतलब जो कुर्बानी या कटिंग के पर्पज से आपने नहीं किया? नहीं, आप जो है ब्रीड पे काम कर रहे हैं? जी बिल्कुल। इसमें हमारे पास जो बर्बरी हैं उनमें भी हम जो इनको बच्चों को जो खस्सी कराते हैं, जैसे कुर्बानी के लिए खस्सी बकरे की जरूरत होती है, तो हम नहीं कराते इसे। अच्छा अच्छा। हाँ, मतलब जो अफ्रीकन बोरगोट के मेल हैं या फीमेल हैं, वो आप जो है उसके लिए तैयार नहीं? नहीं नहीं नहीं। तो सैफी साहब, आपने किसान भाइयों को बकरी और बकरी फार्म के बारे में और अफ्रीकन बोरगोट के बारे में जो जानकारी दी, उस जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जी धन्यवाद। किसान साथियों, ये वीडियो आपने देखी, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। घंटी के बटन को जरूर दबाएं। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं रवि त्यागी, रवि जॉन फार्मिंग लीडर से।